हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आप सबको स्वागत है और मैं आज आप लोगों को लेके आया हूँ पेलिंग से वेस्ट सिक्किम, जहाँ पर ये आप देख रहे हैं ब्यूटीफुल वाटरफॉल्स, जो कि पेलिंग से मात्र 24 किलोमीटर का दूर पर है और ये एकदम बहुत सुंदर सा है। और पेलिंग टूरिज़्म का ये एक टूरिस्ट डेस्टिनेशन में भी काउंट आता है, जो कि एकदम सुंदर वाटरफॉल्स है। और आप सब कभी भी पेलिंग आ गए तो ये कंचनजंगा वाटरफॉल्स देखना मत भूलिएगा, जो कि एकदम सुंदर है। और आप सब लोग आइए यहाँ पे और ये ब्यूटीफुल वाटरफॉल्स का आनंद लीजिए।